अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। और अगर आपको नहीं पता, कोई हमें इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो कर रहा, तो प्लीज़ चेक इट आउट। और कल मैंने अपनी जो पुरानी गाड़ी थी वो बेच दी है अल्हम्दुलिल्लाह, और अब नई गाड़ी ली है। तो मैं अब उसका कुछ काम करवाने जा रहा हूँ। आपको पता है जब गाड़ी लेते हैं तो थोड़ी ट्यूनिंग श्यूनिंग करवानी पड़ती है। तो अब मैं वहाँ पे जा रहा हूँ। एक दो काम और हैं, इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए नंबर देने, कागज़ देने हैं। तो फिर चलते हैं। जी फैमिली, क्या हाल है। और यार वो इस वक्त इधर से इसलिए नहीं एंगल आ रहा क्योंकि वो गाड़ी नहीं ले लिया भाई ने तुम्हारे, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वजह से इधर वो ना ऐसे है इसका शीशा जो है। और अब पहले यार इसका काम करवाना है, इसकी अलॉयमेंट करवाने वाली है, जब एक दो चीज़ें लेनी है, मतलब कि आप लगा लो। पहले तो मैं कल से ये जैपनीज़ गाने सुन के थक गया, मुझे सीडी नहीं मिल रही है कोई कि मैं इसमें सीडी ही लगा दूँ, और ऑफ केबल की इसमें भी ऑप्शन नहीं लगी हुई। तो मैं आवाज़ ऊँची करके सुनाता हूँ, सुनो मेरे साथ। फेवरेट गाना हो गया कल से, नाम नहीं मुझे पता कुछ, बस वो स्टार्ट अगर तो तुम्हें लग गया। तो यार अगर तुम हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहा तो उसे पता नहीं चल रहा कि कब लिया हमने गाड़ी। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो, यही गाड़ी की मुबारकबाद मुझे वहाँ पे चाहिए। तो फटाफट अभी इंस्टा में फॉलो करो, ये इंस्टा आईडी है, अभी जाओ और अभी करो फटाफट। एंड जनरेशन ऑफिशियल एंड जनरेशन लिखोगे तुम्हें आ जाएगी आईडी। और प्लीज़ फॉलो। और मैं अगर स्टोरीज बना रहा हूँ काफ़ी दिनों से, तो तुम्हारी मेहरबानी वहाँ पे जाओ और फॉलो करो। और मुझे इस वक्त सुनने तो मैं क्या सुन रहा हूँ पता नहीं, ये वाला है। आ गया गाड़ी खरीद रहा है ऑफ ब्रिटिश है, थोड़ा थोड़ा ओजी, लेकिन बहुत अंदर से बहुत खूबसूरत है। और मुझे इसकी चीज़ बहुत अट्रैक्ट की है, अच्छी शेप बनी हुई है। तो देखो सबसे मुश्किल काम है इंतज़ार करना, और इस तरह उससे ज़्यादा मुश्किल काम है कि लोगों में जाकर ब्लॉगिंग करना। और यार अभी जाओ इंस्टाग्राम पे फटाफट फॉलो करो यार जल्दी, अभी मैं इंतज़ार कर रहा हूँ आपका। और यार मसला ये हो गया कि बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, मैं अभी तो वहीं बैठा हूँ, 2 घंटे हो गए, काम नहीं ख़त्म हो रहा। और एक्साइज का ऑफिस बंद हो गया हुआ है, मतलब कि टोकन नहीं अभी हो सके। वो पैसे तो मैंने लड़के में कहा था, वो कहा था आप सुबह आना, सुबह फिर जाना। तो मिलते हैं अगली सुबह। अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। और अगला दिन आ गया दोबारा से गाड़ी का भी काम करवाने का। और आज हम पक्का जा रहे हैं रजिस्ट्रेशन ऑफिस। यार मुझे 2 दिन से बहुत देर लग रहा है क्योंकि पहले तो इधर से इजी हो जाता था बात करना।
तो इस वक्त ना मुझे दो जगह चलाना है। वैसे कोई लड़के लड़के हो ना तो वो ऐसे चलाते हैं। आप अपने पापा के साथ हो तो आप ऐसे चलाते हो। और यार भाई इसके बड़े मजे हैं, मैं तुम्हें दिखाऊंगा। तुम इसके साथ लोगों को डरा भी सकती हो, प्रैंक भी हो सकता है, लेकिन हम करते नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पापा कहते हैं किसी को तंग करके खुश नहीं होना चाहिए। मतलब कि ऐसी सारे प्रैंक स्टार्ट हुआ के ला दिए नहीं, वो अच्छे करते हैं, लेकिन लोग अगर उसमें खुश भी, उसमें भी खुश है लोग, इसमें भी खुश है, अच्छी बात है। और यार मुझे अल्लाह की कसम ये सुनो गाने अच्छे लगते हैं। मुझे 3 दिन से कल से कहीं से सीटी ही नहीं मिल रही, मैं रो रहा हूँ सीटी के लिए, और मुझे कुछ दुकान नजर नहीं आती है। चलो यार फिर मैं पहुंच के बात करता हूँ। और मैं यार काम तो अब मैं ये काम करने लगा। और यार मैं एक्साइज के ऑफिस आया हूँ, मैंने आपको बताया था कि अब मैं यहाँ पे आऊँगा। तो अभी लड़ाई हुई है, याद ही नहीं आ रही, तब लोग भी स्टार्ट कर लेते हैं। और मैं दिखा देता हूँ कुछ भी हुई है। वो नहीं जा रहे जो ब्राउन शलवार कमीज वाले, इन्होंने मतलब ठीक ठाक गालियाँ दी हैं। ठीक है, कुछ कहने को तो नहीं है, लेकिन कुछ दिखाने को बहुत कुछ है। ऐसी अभी मैंने नाश्ता भी करना है। चलो आज अकेले नाश्ता करूँगा मैं फर्स्ट टाइम व्लॉग में, क्योंकि मैं अक्सर ही उनके साथ ही होता हूँ, अपने भाइयों के साथ। ये दूसरा व्लॉग है, शाम नहीं है मेरे साथ, क्योंकि वो बेचारा काम पे होता है, जॉब कर रहा है, और मैं तो वेला ही वेला। लोग जो मुझे कहते हैं कि भाई तुमसे वेला मैं आज तक नहीं देखा, तो यार थैंक यू। अरे चलो गाड़ी का काम हो रहा है, और बहुत मुश्किल है बिलाल करने में दलील है। यू कैन वॉच दिस। ये चेंज हुआ है भाई, बहुत भारी है। चलो मिलते हैं फिर कुछ देर तक, चलें फिर वापसी पे मिलते हैं कुछ। अब मैं बहुत थक चुका हूँ, मुझे लगा था काफ़ी मज़ा आएगा, लेकिन मज़ा काफ़ी आ रहा है, लेकिन थकन बहुत हो रही है, क्योंकि सुबह 8 बजे का मिलते हैं फिर। अस्सलामुअलैकुम। और हालत फुल ख़राब हो गई हुई है, इशारा बंद। तो जो रे भाई चाहिए, अब तो यही चलाना आता है घरों पे। अब भी भाई मेरा एक ही काम रह गया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है, गाड़ी का काम ख़त्म हो गया हुआ है। और यार मैं थोड़ा करीब कर लूँ, मुझे बड़ा अजीब लग रहा है। हाँ, गाड़ी का काम हो चुका है तकरीबन। यार मैं इतना खूबसूरत लगता हूँ, मुझे आज नजर आया। तो गाड़ी का काम हो गया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और आवाज़ जो सी थी वो ख़त्म हो गई है, और अब मैं घर की तरफ जा रहा हूँ। लेकिन घर जाने से पहले मैं खाऊंगा खाना, नाश्ता। फ़िलहाल तो खाना ही बनता है, लेकिन नाश्ता ही करूँगा, क्योंकि मैंने कुछ नहीं खाया हुआ। क्या टाइम हो गया है, और गरीब लोग मुझे हमेशा यही कहते हैं। हाँ, टाइम हो गया है 1:46, 2 तो वैसे बज जाने हैं, मतलब सुबह 8:30 बजे का निकला है। बच्चा मेहनती हो गया है, बच्चा वेला नहीं रहता। नहीं, लोग अक्सर मुझे कहते हैं कि तुम बहुत बड़े वेले इंसान हो। अल्हम्दुलिल्लाह। और यार अब व्लॉग जो एंड होता है वो होता है, बनता तो नाश्ते पे ही है,
लेकिन अगर कोई थका हो फिर चलो नाश्ता करते हैं। देखो पहले तो खाते क्या हैं, अल्लाह खैर करे। वैसे दिल तो बहुत कर रहा है हलवा पूड़ी खाने को, ऐसे मज़े मज़े की ना। ओह हलवा पूड़ी खाएं, अल-फज़ल से खा लेते हैं। आया तो मैं लोहारी के पास हूँ। लोहारी का खाना तो फिर दुनिया में सबसे ज़्यादा मशहूर है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रश बहुत है, बहुत रश हुआ है। और इशारा हो गया ग्रीन, और ड्यूरिंग ड्राइविंग RIP इंग्लिश तो मैं लिखने लगा हूँ यार। इंग्लिश बोलने का शौक़ है मुझे, मैं बोलता हूँ इंग्लिश खुल के बोलता हूँ। लोग मुझे कहते हैं, मुझे शर्मिंदगी होती है कभी कभी कि यार मेरी इंग्लिश इतनी गंदी हो गई हुई है, लेकिन कोई बात नहीं। इंग्लिश वालों ने हमारे साथ इतना बुरा किया तो हम इंग्लिश को डिस्ट्रॉय करना चाह रहे हैं। डिस्ट्रॉय अमेरिका इंग्लिश। चलो लेट्स सी क्या खाता हूँ। ओके अल्लाह हाफिज़। ओके फिर मिलते हैं। रश देख जाओ।